Good afternoon, everyone. So I welcome you all to the heat and mass transfer lecture series. So in the unit number 2, where we will study about transient heat conduction with the help of Hessler charts today, right? So far as concerned with the concept of transient heat conduction, first of all, we have seen what is the lumped parameter on the basis of our thermal conduction and convection, on the comparison of our thermal conduction and convection. And in the second module, we have studied about Hessler charts, where we have seen what is Hessler charts and what is the temperature distribution, what is the temperature history, and what are those components upon which it is depending holistically, right? So in transient heat conduction in solids with finite conduction and convection resistance, where the beta is, or beta I means it is Biot number. So when Biot number is in between 0 to 100, when Biot number is in between 0 to 100, we apply Hessler charts. So because here in case of numericals of Hessler charts, Biot number will lie in between 0 to 100. So in the first case, that is heat lumped parameter, Biot number was less than 0.1. But here in case number 2, where our thermal conduction is almost equivalent to our thermal convection, we are going to see what is the Biot number, that is 0 to 100, right? So in between 0 to 100, if Biot number lies, we will solve the numerical with the help of Hessler charts. In case of such kind of problems, Hessler charts will be introduced. Where we have seen that in a temperature history, just let's have a quick recap of 1 minute. So here we have seen that temperature history, that is T minus T infinity upon Ti minus T infinity, will be equal to function of X upon L, that is dimensionless parameter, HL upon K, and alpha tau upon LC square or L square. This is the temperature history. You can call it as temperature history. X by L means, if it is X by L, it is for plate. If it is smaller R upon capital R, it is for cylinder either or for sphere. So in case of cylinder or sphere, this X upon L will be replaced with a smaller R upon capital R. So what is X? X will be at any particular location. And what is L? L is the left and right most coordinate. It is minus L and it is plus L, and the entire thickness is 2L. So X equal to L means this one. X equal to L means this one, right? So when you are taking X equal to minus L, means we are depicting towards the temperature history of left hand side. If it is X equal to plus L, we are considering right end or right wall, where we are going to see what is the temperature of that particular wall, right? So I hope it is understandable to all of you, because we have already seen these concepts. So with the help of numericals, we are going to understand this numerical, right? So here we have one numerical, that is, let us understand what is the numerical first, and then we will understand what will be the structure of numerical, right? So here it is, a 6 millimeter thick stainless steel plate. So initially we have seen that there will be three kinds of problem. One will be of plate, second will be of cylinder, plate, cylinder, third will be of a sphere. So here it is, first case, that is plate. So we are going to understand the numerical for plate. A 6 millimeter thick stainless steel plate having some density is given, a specific heat is given, thermal conductivity is given for that particular question. Is used to form the nose section of missile. It is used for nose. This question was asked in AKTU examination. So this is very much important, right? So far as when you are seeing the question paper of previous 5 years, you will find this question, right? So we are using this steel plate for the nose section of missile. Suppose you have a missile. This is a missile where this is the nose section. So we are applying stainless steel for the nose section. This is called the nose section. So we are applying
this stainless steel for the nose section of a missile. And let's see what is the second parameter of the question. It is held initially at a uniform temperature of 30 degrees Celsius. So initial temperature is 30 degree, means initial temperature is denoted by Ti, that is 30 degree Celsius. When the missile enters the denser layer of the atmosphere at a very high velocity, the effective temperature of air surrounding the nose section attains the value 2150, means it is T infinity. It is infinity. Why? Because it is entering into the air surrounding. Surrounding temperature means ambient temperature. Ambient temperature means T infinity. 2150 degrees Celsius. The surface convective heat transfer coefficient means H. It is of H. H is given as, what is the value of H? 3395 watt per meter square degree Celsius. If the maximum metal temperature is not to exceed, maximum metal temperature is not to exceed, means this is the destination temperature. It is the destination temperature, means this is the temperature where we have to approach. So temperature is 1100 degree Celsius, 1100 degree Celsius. ये हमारा डेस्टिनेशन टेम्परेचर हो गया. न्यूमेरिकल के स्ट्रक्चर में हमें क्या क्या दिया, सारा इंफॉर्मेशन दिया हुआ है. अब हमें यह देखना है, यहां से क्वेश्चन हम दोनों तरीके से सॉल्व कर सकते हैं. किस तरीके से क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए हम केस वन और केस टू, अभी तक हमें नहीं पता चला है कि हम केस वन से सॉल्व करेंगे या केस टू से, क्योंकि केस वन में भी इसी टाइप के क्वेश्चन है, केस टू में भी इसी टाइप के है. बट डिफरेंस कहां पर होगा, यहां पे डिफरेंस केस वन और केस टू का होगा, आप कैलकुलेट करते हैं बायट नंबर. बायट नंबर, बायट नंबर अगर लेस देन 0.1 हो गया तो हम केस वन से सॉल्व करते हैं. अगर बायट नंबर की वैल्यू 0.1 से 100 के बीच में हो गया तो हम केस टू से सॉल्व करते हैं. तो यहां से क्वेश्चन देख करके हम डायरेक्टली नहीं पता कर पाएंगे कि हीट लम्प्ड पैरामीटर से सॉल्व होगा या फिर हेजलर चार्ट के मेथड से सॉल्व होगा. तो उसके लिए हम लोग बायट नंबर कैलकुलेट करते हैं. बायट नंबर अगर लेस देन 0.1 हुआ तो केस वन यानी हीट लम्प्ड पैरामीटर, कहने का मतलब टी माइनस टी इन्फिनिटी अपॉन टी आई माइनस टी इन्फिनिटी इज इक्वल टू ई टू द पावर माइनस एच ए टाउ अपॉन रो वी सी अप्लाई करेंगे. लेकिन अगर ये कंडीशन नहीं हुआ तो हम केस टू पे जाएंगे और केस टू को सॉल्व करने के लिए हम लोग क्या अप्लाई करते हैं, तो हेजलर चार्ट अप्लाई करते हैं. यहां पर हेजलर चार्ट किसके लिए अप्लाई करेंगे जी, प्लेट के लिए अप्लाई करेंगे, सिलेंडर के लिए नहीं, स्फेयर के लिए नहीं, किसके लिए, प्लेट के लिए. क्यों प्लेट के लिए, क्वेश्चन में लिखा हुआ है स्टेनलेस स्टील प्लेट की बात कर रहा है यहाँ पे, राइट. देखते हैं सबसे पहले कि बायट नंबर कैलकुलेट करके कि ये बायट नंबर हमारा क्या है यहाँ पे क्वेश्चन में, राइट. तो सबसे पहले क्वेश्चन के अकॉर्डिंग आप लोगों को मालूम है कि यहाँ पर हम सबसे पहले फर्स्ट ऑफ ऑल वी कैलकुलेट कैरेक्टरिस्टिक लेंथ, दैट इज एल सी, एंड कैरेक्टरिस्टिक लेंथ विल बी द एंटायर लेंथ अपॉन टू, एंड लेंथ इज गिवेन एज इन द क्वेश्चन दैट इज 2L. थिकनेस इज गिवेन, थिकनेस 6 मिलीमीटर, एंड दिस थिकनेस इज कंसिडर्ड एट 2L. सो हियर वी हैव टू कैलकुलेट एल सी. So 2L is given as 6 मिलीमीटर. मैंने कल आपको बताया था, दिखाया था डायग्राम में कि किस तरीके से जो प्लेट होगा ये टोटल थिकनेस यहाँ पे 2L है. तो थिकनेस अगर 6 सेंटीमीटर है तो ये वाला मिलीमीटर, ये 2L इक्वल टू 6 मिलीमीटर हो गया यहाँ पे, करेक्ट. अब यहाँ पे कैरेक्टरिस्टिक लेंथ क्या होता है, तो हाफ ऑफ दी ये होता. आपको पता है कि प्लेट के लिए L बाई 2 होता है, L बाई 2 मतलब टोटल थिकनेस बाई 2. तो यहाँ पर एल सी क्या हो जाएगा जी, तो एल सी हो जाएगा आपका 0.006 टोटल थिकनेस डिवाइडेड बाय 2, दैट इज 0.003 मीटर, करेक्ट. अब हम बायट नंबर कैलकुलेट करते हैं. बायट नंबर का फॉर्मूला आपको पता है, एच एल सी अपॉन के. एच दिया हुआ है क्वेश्चन में 3395, ये एच दिया है ट्रांसफर कोएफिशिएंट 3395 इंटू LC, अभी हमने कैलकुलेट किया है, ये हो गया 0.003. उसके बाद यहाँ पर K होगा 55, जो कि क्वेश्चन में दिया हुआ है, ये क्वेश्चन में गिवन है, राइट.
तो यहां से हम बायट नंबर कैलकुलेट किए हैं और ये वैल्यू है 0.185 एंड वी कैन कंक्लूड ऑन द बेसिस ऑफ बायट नंबर वैल्यूज दैट बायट नंबर दैट इज 0.185 विच लाइज इन बिटवीन 0 to 100। ये आप 0.1 यू कैन ऑल्सो कॉल इट एज 0 और 0.1, ये 0.1 से ज्यादा है और लेस देन 100 है। इसका मतलब हम क्या अप्लाई करेंगे यहाँ पे, तो ये न्यूमेरिकल डायरेक्ट हमें पता चला कि क्वेश्चन को हम सॉल्व हेजलर चार्ट मेथड से करने वाले हैं। ये चीज हो गया यहाँ पे, करेक्ट, इतना क्लियर हो गया। सेकेंड स्लाइड पे आते हैं। अब ये सेकेंड में क्वेश्चन बोलता है, जब हमें इतना कुछ मिल गया है हेजलर चार्ट से, तो हेजलर चार्ट के मेथड से क्या सॉल्व करेंगे, तो देखते हैं, मैं बताता हूँ आपको। जैसे ही बायट नंबर मिलता है, ये सारे स्टेप्स है, जब भी न्यूमेरिकल आए यहाँ का, सबसे पहले कैरेक्टरिस्टिक लेंथ कैलकुलेट करना, सेकेंड हम बायट नंबर कैलकुलेट करेंगे, और थर्ड जो स्टेप होगा वहां पर 1/बायट नंबर कैलकुलेट करेंगे, चाहे ये न्यूमेरिकल प्लेट का हो, या तो ये न्यूमेरिकल सिलेंडर का है, या फिर ये न्यूमेरिकल स्फेयर का है। तीनों कंडीशन में सबसे पहले एलसी, उसके बाद बायट नंबर, उसके बाद 1/बायट नंबर कैलकुलेट करते हैं। यहां पर देखिए, जैसे आपको बायट नंबर की वैल्यू मिला था, उसके अकॉर्डिंग 1/बायट नंबर इफ यू कैलकुलेट, यू विल फाइंड 1/बायट नंबर एज 5.4। एंड बिकॉज वी हैव टू कैलकुलेट आउटसाइड सरफेस ऑफ नोज सेक्शन, क्वेश्चन में गिवन है कि आपको आउटसाइड सरफेस ऑफ नोज सेक्शन की बात कर रहा है। यहां पर मुझे बताइए, आप लोग थोड़ी से समझिएगा, कॉन्सेप्चुअल है। अगर अगर ये वाली वैल्यू एक्स है, यहां से यहां एल है, और ये वाला वैल्यू भी आपका एल है, तो यहां पर अब हम क्या कैलकुलेट करते हैं, तो आउटसाइड की बात कर, अगर सेंटर की बात कर रहा है तब तो कोई दिक्कत नहीं है, सेंटर पे एक्स की वैल्यू जीरो हो जाएगा, तो एक्स अपॉन एल की वैल्यू क्या होगा, तो 0/L मतलब जीरो। सेंटर की बात करेगा तो x इक्वल टू जीरो, ये x इक्वल टू जीरो है, इधर x इक्वल टू l है, इस वाले वॉल की लेंथ क्या है, l है, इस वाले वॉल की लेंथ क्या है, l। अगर आपसे बोले कि लेफ्ट वॉल जो है यहाँ पर आप बताइए टेम्परेचर कैलकुलेट करना है, तो वहां पर हम x अपॉन l कैलकुलेट करते हैं, और x की वैल्यू क्या हो जाएगा यहाँ पे, क्योंकि ये x की वैल्यू जीरो है, तो जैसे आप बढ़ते जा रहे हैं, तो x इक्वल टू कहाँ तक जा रहा है, लेफ्ट में l तक, l बाय l की वैल्यू आपका हो गया 1। राइट एंड की बात करें, तो यहां पर भी आपका x अपॉन l, दैट इज l बाय l इक्वल टू 1 हो जाएगा, करेक्ट। तो अगर आपसे पूछे कि आप बताइए मुझे कि जो ये प्लेट है, इसका इस सरफेस का टेम्परेचर क्या होगा, या इस सरफेस का टेम्परेचर क्या होगा, तो वहां पर कैलकुलेट करने के लिए x अपॉन l का वैल्यू आपका 1 होगा। दिस इज वेरी मच क्लियर फ्रॉम दिस डायग्राम, राइट, मैंने अब तक कॉन्सेप्ट को पहुंचाने की कोशिश किया है। अब अगर मान लो सेंटर पे पूछा है कि सेंटर पे बताइए क्या होगा, तो x by l होगा, x by l की वैल्यू 0 by l, सेंटर पे 0 होता तो 0। मान लो आपसे बोला कि किसी पार्टिकुलर लेंथ पे बताइए, तो पार्टिकुलर लेंथ के लिए x by l कैलकुलेट करें, मान लो x की वैल्यू 0.1 दिया है, 0.1/l, मान लो अभी जो भी क्वेश्चन रहेगा उसके अकॉर्डिंग ये वाला, तो इसके अकॉर्डिंग कुछ ग्राफ्स दिया होगा, और ग्राफ का यूज करके हम लोग वैल्यू कैलकुलेट करते हैं। समझो, अभी हमारे पास दो चीज मिल गया है, क्या क्या मिला है, 1/बायट नंबर मिल गया है, और इसका वैल्यू है 5.4। दूसरा x अपॉन l मिला है, इसको बोलते हैं हम लोग 1। तो अब समझना, मैं आप लोग को यहां पर एक बार और बताना चाहूंगा, एक बात और क्या बताना चाहूंगा, तो समझिएगा, यहां पर जो आपका ग्राफ होगा, तीन तरह के ग्राफ होंगे, क्या क्या ग्राफ होगा समझ लेना गौर से, मैं आपको पहले बता देता हूं यहां पर प्रॉब्लम के टाइप्स, यहां पर प्रॉब्लम के टाइप्स क्या क्या होंगे, टाइप्स ऑफ प्रॉब्लम क्या होगा, तीन तरह के प्रॉब्लम होंगे, किसके लिए होगा, एक होगा प्लेट के लिए, दूसरा प्रॉब्लम हो सकता है आपका सिलेंडर के लिए, तीसरा प्रॉब्लम होगा आपका स्फेयर के लिए, ये तीन तरह के प्रॉब्लम है। अब ये तीनों तरह के प्रॉब्लम में तीन तरह के और प्रॉब्लम हो सकता है, प्लेट में तीन तरह का प्रॉब्लम होगा, क्या होगा, सपोज करो आपके पास एक प्लेट है, प्लेट है, ये आपका वैल्यू एक्स है, एक्स का वैल्यू जीरो, लेफ्ट एंड पे जाएंगे तो एल, राइट एंड पे जाएंगे तो ये एल, ये नेगेटिव एल, ये पॉजिटिव एल,
और ये टोटल लेंथ हो गया आपका 2L, यानी थिकनेस की बात किए तो 2L हो गया। क्या क्वेश्चन हो सकता है टाइप में? तो टाइप ऑफ क्वेश्चंस जो होंगे यहाँ पे, वो मैं आपको टाइप ऑफ क्वेश्चंस दिखाना चाहूंगा। टाइप ऑफ क्वेश्चन क्या है? अब ये तीन तरह के क्वेश्चन, ये प्रॉब्लम के टाइप हो गया, प्लेट के लिए, सिलेंडर के लिए और स्फेयर के लिए। तीनों का होगा तीन तरह के प्रॉब्लम, तो समझना। प्लेट के लिए तीन तरह का प्रॉब्लम क्या होगा? तो प्लेट के लिए होगा, आप बताइए टेम्परेचर एट मिड प्लेन। यहाँ पे बोल सकता है कि मिड प्लेन का टेम्परेचर बताइए, जहां पर x का वैल्यू जीरो है। जहां पर x का वैल्यू जीरो है वहां पर आप टेम्परेचर बताइए। दूसरा प्रॉब्लम होगा कि आप मुझे बताइए ये सरफेस का टेम्परेचर, सरफेस टेम्परेचर, सरफेस टेम्परेचर, सरफेस टेम्परेचर मतलब यहां का टेम्परेचर और यहां का टेम्परेचर। सरफेस टेम्परेचर मतलब x बाई एल का वैल्यू 1 होगा। कैसे होगा? सरफेस पे l बाई एल होता है, करेक्ट। तीसरा टाइप का जो प्रॉब्लम होगा वो होगा कि टेम्परेचर एट एनी पार्टिकुलर पॉइंट, टेम्परेचर एट एनी पार्टिकुलर पॉइंट। एट एनी पार्टिकुलर पॉइंट का मतलब x बाई एल, x बाई एल मतलब x का कुछ भी वैल्यू होगा, 0.1 होगा, 0.2 होगा, 2 हो सकता है, 5 हो सकता है, वट एवर इट में भी, हमें नहीं मालूम। एक तरह का और प्रॉब्लम यहाँ पर मैं ऐड करना चाहूंगा, वो होता है आपका हीट ट्रांसफर कैलकुलेट करना। अभी तो हम टेम्परेचर कैलकुलेट कर रहे थे, एक तरह का होगा हीट ट्रांसफर कैलकुलेट करना। तो यहाँ पर प्लेट के लिए चार तरह के क्वेश्चन हो सकते हैं, बहुत आसान है, टेंशन लेने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, बहुत आसान है, मैं समझा दूंगा स्टेप वाइज आपको। प्लेट में जाएंगे तो चार तरह का क्वेश्चन, सिलेंडर पे आए तो चार तरह का क्वेश्चन, और यही वाले चारों होंगे सेम टू सेम। मिड प्लेन मतलब क्या? अगर मैं सिलेंडर की बात करूं तो मिड प्लेन का मतलब क्या होगा? यहाँ पे ये आर है, आर की वैल्यू जीरो, ये यहाँ पर आपका आर की वैल्यू कैपिटल आर है, इधर जाएंगे तो ये आर के वैल्यू निगेटिव ऑफ कैपिटल आर है, और टोटल थिकनेस क्या होगा? 2R, 2R का मतलब डायमीटर, इसका लेंथ होगा कुछ आपका L। अगर ये हो गया सिलेंडर के लिए, सिलेंडर के लिए बोलेगा मिड प्लेन बताइए तो R की वैल्यू जीरो हो जाएगा। सिलेंडर के लिए बोलेगा सरफेस पे बताइए तो सरफेस मतलब स्मॉलर R अपॉन कैपिटल R, और सरफेस पे आपका स्मॉलर R कैपिटल R हो गया, तो यहाँ पर भी आपका 1 होता है, यहाँ पर भी वैल्यू 1, यहाँ भी वैल्यू 1। अगर टेम्परेचर एट एनी पॉइंट बोला तो स्मॉलर आर अपॉन कैपिटल आर फाइंड करेंगे, करेक्ट। अब हम स्फेयर पे आते हैं, स्फेयर में भी जाएंगे तो तीन तरह के प्रॉब्लम। मिड प्लेन पे बोलेगा तो मिड प्लेन पे आर की वैल्यू जीरो, यहाँ पर बोलेगा कि एक पार्टिकुलर से यहाँ एंड पे बताइए, तो चूंकि स्फेयर में एंड मतलब क्या? रेडियस ही तो होगा, स्फेयर मतलब बॉल जिसे हम क्रिकेट खेलते हैं, एज्यूम करो तो सरफेस का ही तो बात कर रहे हैं, सरफेस पे रेडियस, तो वहां पर भी आपका आर बाय आर 1 होगा और ये वाला वैल्यू 1 होगा। तो सिलेंडर के लिए और स्फीयर के लिए जो होगा वैल्यू सब सेम ही टाइप के होंगे स्ट्रक्चर, बस क्या वैल्यू चेंज कर ग्राफ, लेकिन अलग अलग होगा तीनों का। प्लेट के लिए अलग होगा ग्राफ, सिलेंडर के लिए अलग होगा ग्राफ, स्फीयर के लिए अलग होगा ग्राफ। तो ये मैंने आपको ओवरऑल स्ट्रक्चर बताया न्यूमेरिकल का, कि किस तरीके का न्यूमेरिकल यहाँ से आता है, करेक्ट। अब हम देखते हैं इस न्यूमेरिकल को, क्वेश्चन में क्या है। क्वेश्चन में सबसे पहले हम लोगों ने यहाँ पर फाइंड कर लिया है, क्या फाइंड किए हैं जी? क्वेश्चन में हम लोगों ने कहाँ गया, क्वेश्चन में हम लोगों ने यहाँ पर फाइंड किया हुआ है कि 1/बायट नंबर क्या होगा, तो 1/बायट नंबर मिल चुका है, कितना है? 5.4। x by l की वैल्यू क्या मिला है? 1। तो यहाँ पर ग्राफ जो होगा वो हम लोग किसके लिए देखेंगे, तो समझो यहाँ पे जो ग्राफ होगा प्लेन का, वो हम सरफेस वाला ग्राफ नहीं देखें बल्कि एट एनी पॉइंट वाला ग्राफ देखेंगे, क्योंकि x by l 1 आ गया है तो ये सरफेस कहीं, कहने मतलब मिड प्लेन का टेम्परेचर नहीं देखेंगे, सरफेस वाला देखेंगे। ग्राफ पे आते हैं, ये है आपका ग्राफ, किसके लिए है जी ग्राफ? ये है सेंटर लाइन टेम्परेचर फॉर एन इनफाइनाइट प्लेट ऑफ थिकनेस 2L। तो समझना यहां से, अब ग्राफ पे आए हैं, ग्राफ को समझिएगा नहीं तो दिक्कत हो जाएगी। मैं आपको ग्राफ बिल्कुल हाईलाइट करके दिखा रहा हूं, देखिए सबसे पहले हम लोगों ने क्वेश्चन में क्या कैलकुलेट किया है, तो 1/बायट नंबर, ये आपका 1/ ये जो ये लाइन दिख रहा है ना, ये लाइन्स आपको दिख रहे हैं, ये सारे लाइन्स आपका 1/बायट नंबर का है लाइन,
ये जो लाइन दिख रहा है ना इस तरह का, ये सब किसका लाइन है? तो वन अपॉन बायट नंबर, ये देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है के वन अपॉन बायट, बायट नंबर चूंकि क्या होता है एच एल अपॉन के, तो वन अपॉन बायट नंबर क्या हो जाएगा के अपॉन एच एल, यही लिखा है यहाँ पर के अपॉन एच एल, यानी ये वन अपॉन बायट नंबर हो गया। कौन सा? ये वाला लाइन, ध्यान से सुन लो, ये लाइन यहाँ से चालू हुआ है कुछ इस तरह का और इस तरीके से जा रहा है, ये सारे लाइन वन अपॉन बायट नंबर का है, करेक्ट। एक्स एक्सिस जो है आपका यहाँ पे, एक्स एक्सिस ये वाला जो एक्सिस है, ये वाला आपका फूरियर नंबर है। ये क्या है? फूरियर, फूरियर का फॉर्मूला होता है अल्फा टाउ अपॉन एल सी का होल स्क्वायर, राइट। और ये हो गया आपका एक्स एक्सिस, ये हो गया ग्राफ दिया है वो, और ये वाई प्लेन जो है यानी ये वाई एक्सिस है, ये टेम्परेचर हिस्ट्री है। किसके लिए टेम्परेचर हिस्ट्री? सेंटर लाइन टेम्परेचर के लिए। ये किसके लिए है जी? सेंटर लाइन, कहने का मतलब अगर आपके पास प्लेट दिया हुआ है और इस प्लेट का सेंटर पे अगर आपको टेम्परेचर कैलकुलेट करना है, यहाँ जब एक्स का वैल्यू जीरो हो रहा है तब अगर आपको टेम्परेचर कैलकुलेट करना है तो हम ये वाला ग्राफ यूज करेंगे, लेकिन न्यूमेरिकल में क्वेश्चन सेंटर का टेम्परेचर नहीं है कैलकुलेट करना। क्यों नहीं है? क्योंकि एक्स वाई एल का वैल्यू वहां पर जीरो नहीं है, अगर जीरो हो गया तो सेंटर की बात कर रहे हैं, अगर एक्स वाई एल का वैल्यू वन हो गया इसका मतलब हम इस सरफेस की बात कर रहे हैं, इस सरफेस की बात कर रहे हैं, और ये वाला जो ग्राफ है लिखा हुआ है सेंटर लाइन टेम्परेचर का ग्राफ है, तो समझना उसमें भी इसी तरह के ग्राफ होंगे। ये फूरियर नंबर दिया रहेगा एक्स एक्सिस पे, ये जो आपको कर्व दिख रहा है ये कर्व किसका है जी? तो वन अपॉन बायट नंबर का है, और ये वाला जो लाइन है, ये वाला लाइन है वो टेम्परेचर हिस्ट्री का है, सेंटर लाइन टेम्परेचर। क्या होता है फॉर्मूला? फॉर्मूला दिया हुआ है टी नॉट माइनस टी इंफिनिटी अपॉन टी आई माइनस टी इंफिनिटी, यहाँ पर टी सी लिखा है, आप इसको टी नॉट मानिए, करेक्ट, क्योंकि मैंने जहां से ये ग्राफ उठाया है उसने सेंटर लाइन टेम्परेचर को टी सी माना है, सेंटर लाइन मतलब टी सी, हमने उसको टी नॉट माना है, ये जो एक्स इक्वल टू जब जीरो हो जाएगा तो टेम्परेचर हमने टी नॉट एज्यूम किए हैं, करेक्ट, तो हम टी नॉट लेंगे, तो टी ये आपका वाई एक्सिस जो है ये एक्सिस है टी नॉट माइनस टी इंफिनिटी अपॉन टी आई माइनस टी इन्फिनिटी का, और ये जो एक्स एक्सिस है ये है आपका फूरियर नंबर का, और ये जो कर्व दिख रहा है, ये लाइन दिख रहा है, ये जो लाइन आपको दिख रहा है ये लाइन है आपका वन अपॉन बायट नंबर, यानी वन अपॉन बायट नंबर मतलब के अपॉन एच एल। अब समझना, अगर ये तीन चीज में, एक दो और ये तीन चीज में कोई भी दो चीज अगर दिया हुआ है, तीसरा चीज आप फाइंड कर लेंगे। कैसे फाइंड करेंगे? सपोज करो कि आपको फूरियर नंबर दिया है 12, मैंने एक एग्जांपल लिया 12 दिया है, वन अपॉन बायट नंबर मान लो कि आपका वैल्यू आ गया है 1.2, क्या करेंगे? तो देखेंगे ये 12 का ये वाला लाइन है, ये है लाइन, और 1.2 का आपका ये वाला लाइन है, तो हम देखते हैं कि कहां पर कट करेगा, जिस यहां पर कट कर रहे थे यहां पर आपका हो गया ये वैल्यू जीरो, बट अगर मान लो कि टू है आपका, ये वैल्यू टू है करेक्ट, और यहां का कुछ वैल्यू दिया है, आपका जहां पर कट करेगा उसके अकॉर्डिंग ये वाला वैल्यू मिल जाएगा, मान लो 0.005 मिला, किसका है ये वैल्यू? ये वाला मिल गया, यानी आपको मिल गया टी नॉट माइनस टी इन्फिनिटी अपॉन टी आई माइनस टी इन्फिनिटी इक्वल टू 0.005। अब क्वेश्चन में टी इन्फिनिटी दिया रहेगा, टी इन्फिनिटी दिया रहेगा और इनिशियल टेम्परेचर दिया रहेगा, तो आप टी नॉट कैलकुलेट कर लेंगे और वही टी नॉट सेंटर लाइन टेम्परेचर होता है, करेक्ट, लेकिन हमारा क्वेश्चन ये नहीं था, हमारा क्वेश्चन का ग्राफ कौन है? ये वाला है। देखिए कैसे हुआ ये वाला, तो समझना मैं आप लोगों को यहाँ पर दोबारा समझा रहा हूँ, क्यों है ये वाला? क्योंकि x, ये जो ग्राफ है आपका वो x बाई एल का ग्राफ है, हमारे क्वेश्चन में x बाई एल का वैल्यू क्या है? वन है, वन का मतलब आप कहाँ पर कैलकुलेट करना चाह रहे हैं? यहाँ का टेम्परेचर, सरफेस पे सर, या बोलिए सरफेस सर पे, ये सरफेस वाला है ना। करेक्ट, यस यस यस, एक्स इक्वल टू यहाँ जीरो है जब टेम्परेचर आपका टी नॉट हो गया, सरफेस की बात करेंगे तो एक्स बाई एल होगा, यहाँ की बात करेंगे एक्स बाई एल आपका वन होगा, तो उसका ग्राफ है ये वाला। क्वेश्चन में हमारा एक्स बाई एल कितना दिया है क्वेश्चन में?
वन दिया है, हो सकता है क्वेश्चन में आपको वन की जगह पे 0.9 आए, हो सकता है कि 0.8 दिया रहे, 0.6 रहे, ये हमें उससे मतलब नहीं है, हमें देखना है कि वैल्यू क्या दिया हुआ है। बात समझ में आ रही है आप लोग को? करेक्ट। तो ये वाला जो लाइन है आपका, अभी मैं जस्ट बताए थे, ये जो लाइन है आपका यहाँ पर, वहां पर ग्राफ में क्या था, ये कर्व जो था वहां पर इस टाइप का दिया हुआ, वो आपका 1/62 नंबर का था, लेकिन यहाँ पर एक्स एक्सिस 62 नंबर है, 1/62 नंबर, यहाँ पर ये 1/62 नंबर है, ये एक्स एक्सिस। वाई एक्सिस किसका है, तो टेम्परेचर हिस्ट्री का है, और इसका फॉर्मूला क्या है, तो T-T∞/T0-T∞, दिस इज दी टेम्परेचर हिस्ट्री, और θ/θ0। बात समझ में आई? देखते हैं क्वेश्चन में, क्वेश्चन के अकॉर्डिंग x/L कितना दिया है, तो 1 दिया है, और 1/62 नंबर की वैल्यू हमारा क्या आया था, 5 आया था, तो 1/62 नंबर 5 कहां पर है, तो ये वाला लाइन है, दिस लाइन इज 1/62 नंबर, दैट इज 5। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं कि 1 वाले कर्व को कहां पर कट कर रहा है, तो देखिए आगे बढ़ रहे हैं, ध्यान से देखना, ये आपका 1/62 नंबर 5 है, इसको आगे लेके जा रहे हैं, जिसे हम स्टीम टेबल में भी देखते थे, और देखते हैं कि x/L 1 कहां पर ये कट कर रहा है, जब हम आगे बढ़ रहे, तो यहां पर कट किया, ये वाला पॉइंट कट किया है, x/L किसका, ये है 1, 1 वाला है ना कर्व, ये वाला, मैं इसको दूसरे पेन से हाईलाइट करूंगा, सो दैट इट विल बी वेरी मच क्लियर टू ऑल ऑफ, ये है x/L, और x/L का वैल्यू आपका है क्वेश्चन में 1, ये है x/L, और ये x/L हो गया आपका 1, यहां पर कट किया है, यहां पर अगर कट किया है तो आप ध्यान से देखिए, ये वाला वैल्यू होगा आपका, ये वाला, ये जो वैल्यू है आपका, ये मिला जहां पर कट किया है, ये वाला कर्व और ये वाला कर्व कहाँ कट किया, यहाँ पर, जहां पर कट करेगा हॉरिजॉन्टल लेकर आएंगे, और ये होगा 0.9, यानी कौन सा 0.9 हो गया, तो ये वाला हो गया 0.9, कौन सा, ये वाला वैल्यू हो गया 0.9। बात समझ में आई? दिस इज दी वैल्यू ऑफ T-T∞/T0-T∞। कहने का मतलब क्वेश्चन के अकॉर्डिंग हमें मिल गया T-T∞/T0-T∞ विल बी इक्वल टू 0.9। अब क्वेश्चन में हमें सरफेस का टेम्परेचर कैलकुलेट करना था, ये मालूम है, ये मालूम है, ये सेंटर लाइन का टेम्परेचर अगर हमें मालूम होगा तो ये पता है, तो यहाँ से हम टेम्परेचर कैलकुलेट कर लेंगे, और जो टेम्परेचर मिलेगा दैट टेम्परेचर विल बी फॉर द सरफेस टेम्परेचर ऑफ द नोज सेक्शन ऑफ द मिसाइल, यानी मिसाइल का नोज सेक्शन का सरफेस का जो टेम्परेचर होगा, अगर ये हमारा मिसाइल का नोज है, ये वाला का जो टेम्परेचर होगा, ये टेम्परेचर कहाँ से मिलेगा, तो T-T∞/T0-T∞ T-T∞ से मिलेगा, और T कौन सा है, ये वाला टेम्परेचर की बात कर रहे हैं, नोज सेक्शन का ये टेम्परेचर। देखते हैं क्वेश्चन में, क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, क्वेश्चन में देखिए यहाँ पर अब हम आते हैं क्वेश्चन के ऊपर, अगर यहाँ मुझे बताइए, किसी को कोई डाउट तो नहीं है यहाँ पर, जल्दी बताओ, किसी को कोई डाउट अगर नहीं है तो बताओ, मैं आगे बढ़ूं। नहीं है सर। ठीक है, चलिए, तो देखिए यहाँ पर अभी तो हमने देखा वो ये, यहाँ पर 0.93 ले लिया, एग्जैक्ट वैल्यू लिया है भाई हमने, 0.9 लिया, कोई फर्क नहीं पड़ता, 0.9 से सॉल्व करेंगे तो भी दिक्कत नहीं है, करेक्ट, इसने एग्जैक्ट वैल्यू लिया है, क्योंकि कर्व हम लोग एग्जैक्ट नहीं मिला पाए होंगे, थोड़ा सा आगे पीछे ऊपर नीचे रहा होगा, तो वैल्यू आ गया, यही था ना टी माइनस, देखिए मैं दोबारा दिखा रहा हूँ, T-T∞/T0-T∞ कहाँ गया, अच्छा ये रहा, T-T∞ है ना कर्व में दिया हुआ, T-T∞/T0-T∞ ये हो गया T-T∞/T0-T∞ 0.93, और मैंने आपको बताया था कि करेक्शन फैक्टर अप्लाई करते हैं यहाँ पर क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए, तो करेक्शन फैक्टर क्या होगा, देखो यहाँ से T-T∞/TI-T∞ विल बी इक्वल टू 0.93, लेकिन हमें यहाँ पर करेक्शन फैक्टर अप्लाई करना होगा, क्यों करेक्शन फैक्टर अप्लाई करेंगे, क्योंकि सारे वैल्यूज नहीं दिए हुए हैं, तो T-T∞/TI-T∞ के लिए क्या अप्लाई करते हैं करेक्शन में, आप लोग को मालूम है, मैंने बताया था, ये याद करने भी बोले थे आपको कि करेक्शन फैक्टर याद कर लीजिएगा, इनटू दिस वैल्यू इनटू T-T∞
अपॉन टी नॉट माइनस टी इंफिनिटी, दिस इज दी करेक्शन फैक्टर हमने अप्लाई किया है, समझना। अब क्वेश्चन में ये अप्लाई किए हैं दिस इक्वल टू दिस मच, क्या बन जाएगा जी? तो टी दिया हुआ है क्वेश्चन में, टी इंफिनिटी मालूम है क्वेश्चन में, टी आई दिया है, टी इंफिनिटी मालूम है, अब इसी को करेक्शन फैक्टर लिए और यही है करेक्शन फैक्टर, ये वाला वैल्यू जो मिला 0.93, इसको यहाँ पुट किए और ये वाला मिलेगा हमारा यहाँ। इस तरीके से सॉल्व करेंगे तो टी नॉट माइनस टी इन्फिनिटी वाला जो वैल्यू है वो ये आ जाएगा। बात हुआ समझ में? अब हम लोग क्या करेंगे, अब हम लोग दोबारा से इसको सॉल्व किए तो मिल गया क्वेश्चन में टी नॉट माइनस टी इन्फिनिटी अपॉन टी आई माइनस टी इन्फिनिटी विच इज इक्वल टू 0.495। अब देखते हैं, अब हम लोग दूसरे डायग्राम में जाएंगे जहां पर 1 अपॉन बायट नंबर जो है वो दिया है 5.4 और फूरियर नंबर मिल गया है यहां से क्वेश्चन से। फूरियर नंबर भी हम लोग सॉल्व किए थे, फूरियर नंबर का वैल्यू क्या था? 4.4। अरे अल्फा टाउ अपॉन एलसी स्क्वायर क्वेश्चन में दिया था, देखो ना यहाँ पे न्यूमेरिकल में, न्यूमेरिकल पे आता हूँ, ये न्यूमेरिकल देखो, बायट नंबर मिला है ना, ये बायट नंबर, इसके अकॉर्डिंग हम लोग यहाँ पे फूरियर नंबर सॉल्व करेंगे और सॉल्व करने वाला फूरियर नंबर आपका आया था यहाँ पर कुछ 4.4, ये आ गया है फूरियर नंबर, करेक्ट। ये कहाँ से मिला है? ये फूरियर नंबर मिला है दूसरे वाले कर्व से, ये वाला टी नॉट माइनस टी इन्फिनिटी और 1 अपॉन बायट नंबर से मिला है इनफैक्ट, करेक्ट। ये हमने कैलकुलेट कहाँ से किया, समझना बात को, मैं दोबारा बताना चाहूंगा, आई रिपीट दिस कॉन्सेप्ट। इस क्वेश्चन को सॉल्व करके हमें करेक्शन फैक्टर का हेल्प लिए हैं और मिल गया टी नॉट माइनस टी इन्फिनिटी अपॉन टी आई माइनस टी इन्फिनिटी और इसका वैल्यू हो गया है 0.495, ये मिल गया। अब क्वेश्चन में 1 अपॉन बायट नंबर हमें मालूम है कितना है, तो 5.4। अब हमें फूरियर नंबर कैलकुलेट करना है, कहाँ पे जाएंगे? ग्राफ नंबर 1 पे जाएंगे, अब ग्राफ नंबर 2 का हेल्प लेकर के ग्राफ नंबर 1 पे अब जाएंगे, ग्राफ नंबर 1 का हेल्प लेंगे। तो ग्राफ नंबर 1 का हेल्प लेने के लिए ये चीज तो कैलकुलेट होना चाहिए था ना, तभी तो जाते वहां पे, तो ये चीज कैलकुलेट करने के लिए ग्राफ नंबर 2 का हेल्प लिए थे हम। ये ग्राफ 2 का हेल्प से ये वाला फाइंड किए और 1 अपॉन बायट नंबर दिया है, ये दोनों का हेल्प लेकर के हम क्या करेंगे, ग्राफ 1 पे जाएंगे। तो याद रखना 1 अपॉन बायट 5.4 है और ये वाला वैल्यू 0.495 है। तो आते हैं ग्राफ नंबर 1 पे, ग्राफ नंबर 1 ये वाला है, तो ध्यान से देखिए। तो एक बार इस ग्राफ में आप कितना था वैल्यू, मैं भूल गया, किसी को याद है कितना था जी? 0.495, राइट, 0.495। अब आते हैं इस क्वेश्चन के ऊपर, देखो 0.495 कहां पर है, ये वाला वैल्यू ये है, तो यही वाली वैल्यू की मिला है ना, बताओ 0.495 कहां पर होगा? 0.495 का मतलब 0.5 मान लो, 0.5 कहां है, ये वाला कर्व, ये वाला लाइन 0.5। हमें क्या कैलकुलेट करना है, तो फूरियर नंबर कैलकुलेट करना, आगे बढ़ रहे हैं। और 1 अपॉन बायट नंबर दिया है क्वेश्चन में 5.4, 1 अपॉन बायट नंबर मिला है क्वेश्चन से 5.4। आते हैं 1 अपॉन बायट नंबर देखते हैं, 1 अपॉन बायट मतलब ये वाला, यही तो है, 5.4 कौन सा होगा, ये वाला है 5, ये है 6, तो लगभग यहाँ पर कुछ होगा इस तरह का, ये कर्व कुछ आपका मिडिल सेक्शन से अगर आप लेके जाएं तो कुछ इस तरह का होगा कर्व, थोड़ा सा और बढ़ो इस तरीके से, तो कहाँ कट किया, यहाँ पर कट किया, यहाँ अगर कट किया तो फूरियर नंबर कौन सा होगा, यहाँ पर होगा फूरियर, ऑलमोस्ट यहाँ पर होगा, ये 4 है, ये 4.1 है, ये 4, 5, 6, 7 और ये 8 हो गया, करेक्ट, यहाँ पर कट किया है ये, यानी 4, लगभग 4 आया है, फूरियर नंबर की वैल्यू क्या आ गया, लगभग 4, इसने सॉल्व करके लिखा है 4.4, कोई बात नहीं, लगभग थोड़ा सा आगे होगा लाइन, चूंकि 4 और 5 के बीच में है ना, 4 और 5 के बीच में होगा तो 4.5 हो जाओ, लाइन में गैप ही कितना है, वो छोटा का गैप है, तो ये 4.4 लिया है एग्जैक्ट वैल्यू, अगर आप 4 लिखेंगे तो भी गलत नहीं होगा, मैं आप लोग को बता दूं गलत नहीं होगा, अगर आप 4 लेते हैं तो भी गलत नहीं होगा। तो फूरियर नंबर कितना आ गया जी ग्राफ का हेल्प से, 4.4, तो ये हो गया फूरियर नंबर, दैट इज 4.4, और फूरियर नंबर क्या होता है, अल्फा टाउ अपॉन एलसी का होल स्क्वायर, दैट इज 4.4,
और यहाँ से हमें मालूम है अल्फा का वैल्यू क्या होता है, अल्फा का फॉर्मूला होता है, हमने देखा था यूनिट नंबर वन में, के अपॉन रो सी, तो के अपॉन रो सी यूज किया, ये टॉव है और एल सी स्क्वायर इक्वल टू 4.4, के मालूम है क्वेश्चन में दिया हुआ है, रो क्वेश्चन में दिया हुआ है, सी क्वेश्चन में दिया हुआ है, टॉव हमें मालूम करना था, एल सी हमने सॉल्व किया, ये मालूम हो गया, एक अननोन वैल्यू था टॉव और टॉव का वैल्यू आ गया 2.58 सेकेंड, 2.58 सेकेंड टाउ हमने कैलकुलेट किया फूरियर नंबर का हेल्प से। ये न्यूमेरिकल काफी कॉन्सेप्चुअल था, इसमें दोनों ग्राफ का इस्तेमाल हो गया है, ग्राफ वन एंड ग्राफ टू दोनों इस्तेमाल हुआ है। सबसे पहले हम ग्राफ टू यूज किए हैं, एक्स बाय एल का वैल्यू लिए थे और वन अपॉन बायट नंबर का वैल्यू लिए, यहां से हमें टेम्परेचर हिस्ट्री मिला, करेक्ट, उसके बाद करेक्शन फैक्टर का यूज किए, करेक्शन फैक्टर यूज करके हम ग्राफ नंबर वन पे पहुंचे, ग्राफ नंबर वन पे जाने के बाद वहां पर हम क्या किए हैं, तो ग्राफ वन में टेम्परेचर का हिस्ट्री प्लस वन अपॉन बायट नंबर का हेल्प लेकर के फूरियर नंबर कैलकुलेट किए हैं, और ये फूरियर नंबर मिल गया तो फूरियर नंबर का फॉर्मूला हो गया अल्फा टाउ अपॉन एल सी स्क्वायर, अल्फा का वैल्यू के अपॉन रो सी, के दिया है, रो दिया, सी दिया है, टाउ नहीं मालूम है, एल सी मालूम है, यहां से हमें टाउ मिल गया है जो कि 2.58 सेकेंड हो गया। तो दिस इज द ओवरऑल स्ट्रक्चर ऑफ द न्यूमेरिकल वेयर वी हैव अप्लाइड हेसलर चार्ट इन केस ऑफ प्लेट। नाउ वी विल सी इन द नेक्स्ट लेक्चर द सेम काइंड ऑफ फेनोमेना, सेम काइंड ऑफ कॉन्सेप्ट अप्लाइड फॉर द सिलेंडर एज वेल एज स्फीयर। थैंक यू, थैंक्स अ लॉट, आई होप यू हैव एंजॉयड द लेक्चर, थैंक यू।